Hi everyone. Welcome to the another vlog of Kitty, Shiro and Stella। एंड यहाँ पर आज मेरा हॉलीडे था। इट्स अ संडे इवनिंग एंड आई वाज लाइक आज मुझे हेयर वॉश करने पे बहुत देर हो गया था। ऑलमोस्ट शाम का 4 बज चुका था और मैं यहाँ पे हेयर वॉश करके जस्ट ऊपर में आई हुई थी अपना हेयर सुखाने के लिए ऐसे धूप में। और ऐसे ही मुझे धूप में बहुत ही अच्छा लगता है ज़्यादा रहना। और फिर क्या है कि यहाँ पर मैं सोची कि चलो देख लेते हैं कि बर्ड्स वगैरह होंगे, तो मैं किटी और शीरो को भी यहाँ ऊपर लेके आ गई। और हाँ, इस टाइम पर धूप इतना तेज रहता है और यहाँ पर तो तुरंत ही मेरा हेयर सूख चुका था और मैं बस यहाँ से वापस जाने ही वाली थी। स्टेला So these are our cows and they are coming for food and we are giving them food, and her kid is also eating there. And I love give food to the cows and other animals. See how they are eating food and they love. He is trying to make me annoyed for not giving him और अभी शीरो को फूड चाहिए। और ये यहाँ पर देखो कैसे ऐसे तो पेट्स होते हैं लेकिन इनको एकदम टाइम से ही खाना इनको मिलना ही चाहिए और नहीं मिला तो ये लोग ऐसे ही परेशान करना और एनॉयिंग करना स्टार्ट कर देते हैं ओनर्स को। और ये बहुत लोग इस चीज़ को समझ नहीं पाते। और उनको क्या लगता है ना कि दूसरा रीज़न की वजह से ये लोग ऐसा बिहेवियर कर रहे होंगे, बट एक्चुअल में उनको उस टाइम पे भूख लग रही होती है। और जिस टाइम पे आपको पेट्स को भूख लगी होगी उस टाइम पे आपको उनको देना ही पड़ेगा, अदरवाइज आप इम्पॉर्टेंट काम करने के लिए नहीं देने वाले हैं, इसलिए ही पहले ही उनके एनॉइंग करना स्टार्ट करें, इसके पहले ही उनको फूड दे देना ही चाहिए।
सो फ्रेंड्स, बहुत लोगों का ये डाउट रहता है कि कौन सा फूड आपको अपने पेट्स को देना चाहिए। इंडियन कैट्स के लिए तो बेस्ट फूड प्योर पेट का ही रहता है। ऐसे मैंने विस्कोस और अदर कंपनीज़ के भी और दूसरे वैरायटीज़ के भी फूड प्रोडक्ट्स ट्राई किए हैं, बट वो उतना वर्थ इट नहीं लगा मुझे। बाकी आप लोग ट्राई कर सकते हो। और प्योर पेट का ही जो डिफरेंट कलर्स में आता है, उसमें से भी ब्लू एंड पिंक वाला जो रहता है, वही मेरे कैट्स को तो वही अच्छा लगता है। और हो सकता है बाकी के जो अदर हैं वो आपके पेट्स को पसंद आ जाए। अभी तो मैंने रिसेंटली ही अमेज़ोन से एक ऑर्डर किया था जो कि शीरो के लिए था। 1 kg में मुझे ऑफ़र में मिला। वो मैं आप लोगों को अभी यहाँ पर दिखा देती हूँ। अभी तो यहाँ पर स्टेला और शीरो बिल्कुल भी अनोइंग नहीं कर रहे हैं, और लेकिन ऐसे अभी जब इनको फूड मिल गया इसलिए। अदरवाइज़ एक भी दिन इनका अगर फूड स्टॉक ख़त्म हुआ, उस दिन तो ये लोग ऐसा परेशान करेंगे कि आपका सारा ध्यान वहीं रहेगा और इंस्टेंटली हमको उनके लिए फूड लेके आना ही पड़ता है। और आफ्टर डिनर और लंच के तो इनका सफाई करना तो इनका बनता ही है। ये लोग ने ऑलवेज ही ऐसा क्लीन करते हैं। यहाँ पर आ गई है सबसे ज़्यादा अनोइंग करने वाली कैट है किटी, जिसका अनोइंग करना तो ख़त्म ही नहीं होता है सारा दिन। आप लोग देखो इसका कि कैसे डे से नाइट हो जाएगा, लेकिन इसका अनोइंग करना ख़त्म नहीं होगा। ये पेट्स का बिहेवियर कैसा है, अनोइंग करते हैं कि नहीं, कि साइलेंट कैट है परेशान करते हैं, ज़रूर कमेंट्स में बताओ। और यहाँ पर अलग ही बदमाशी स्टार्ट हो गया था, इसलिए यहाँ से हटाने के बाद भी यहाँ पर किटी फिर से बदमाशी स्टार्ट कर दी है। फ्रेंड्स, मेरा रूम तो ऐसे ही फैला हुआ रहता है, तो प्लीज़ माइंड मत करना।
my god, I'm so tired now by doing annoying all of them. I need some rest. So don't disturb me. Kitty, sleep. After annoying us, sleeping is necessary for Kitty. और अभी यहाँ पर स्टेला आई हुई है और यहाँ पर अभी सारे कैट्स एक साथ ही हैं और ये लोग सब मॉम के साथ यहाँ पर बैठे हुए थे और यहाँ पर शीरो अभी सो रहा था, इसलिए अभी इतना शांति है। और देखो कैसे उसे छूने से ही उठ गया शीरो तुरंत ही। किटी तो वेट ही कर रही है वहाँ पर। किटी अभी यहाँ पर खेलने के लिए वेट कर रही थी, बॉल से उसको खेलने का बहुत ही मन था। क्या हुआ किटी को? यहाँ पर तो किटी का फिर से अनोइंग करना और परेशान करना स्टार्ट ही हो गया था। और ये देखो यहाँ से ये शीरो को देख रही थी और स्टेला को भी देख। और यहाँ से तीनों ही कैट क्लियर दिख रहे हैं कि शीरो ऐसे सो रहा है, स्टेला भी शांत है, लेकिन किटी बहुत ही ज़्यादा एक्टिव है। और किटी यहाँ पर इस हीरो तो यहाँ पर सो ही रहा था और किटी बहुत ज़्यादा एक्टिव थी और यही अभी अनोइंग करना स्टार्ट कर दी फिर से किटी। और स्टेला को देखकर इसको और गुस्सा आ गया। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर किटी मॉम को परेशान करना स्टार्ट कर दी थी और यहाँ पर ये देख रही थी वहाँ पर रिमोट रखा हुआ था और यहाँ से ये यहाँ से जंप करने वाली थी। ये देखो यहाँ से ऐसे उतर के आ रही थी रिमोट देखकर और फिर यहाँ पर मॉम भी बैठी हुई थी और इसने यहाँ से देख रही थी यहाँ पर एक लिज़ार्ड भी आ गई थी और ये उसको कंटिन्यूसली देख रही थी। और फिर मैंने ऐसी बोली मॉम को कि यहाँ से रिमोट को हटा दो, वरना तो किटी का आदत ही है ना कि वो कुछ भी सामान देख कर के ऐसे नीचे गिरा देती है और डिस्ट्रॉय कर देती है। उसने बहुत सारे अभी रिसेंटली एक रेडियो को गिरा दी थी नीचे और ये ऐसी बदमाशी करती रहती है, कुछ भी सामान दिखता है आसपास तो यहाँ गिरा देती है तुरंत ही। और यहाँ से वो लिज़ार्ड को पकड़ने के लिए देख ही रही थी और लिज़ार्ड ऊपर थी इसलिए वो यहाँ से देख रही थी और गई नहीं। यहाँ से किटी स्टेला को देख रही थी और स्टेला को अनॉइंग कर रही थी। ऐसे तो किटी इस ओनर्स के साथ साथ बाकी सारे कैट्स को भी अनॉइंग करती रहती है। यहाँ से तो उसको यहाँ पर ऐसे बैठे रहना बहुत अच्छा लग रहा था और जहाँ पर लोग रहते हैं वहीं पे ही पेट्स को रहना अच्छा लगता है, इसलिए उनको भी अपने लिविंग एरिया पे ऑलवेज रखना ही चाहिए, इससे पेट्स फ्रेंडली होते हैं। और यहाँ पर क्या है, इनका
बॉन्डिंग भी ओनर से अच्छा हो जाता है। यहाँ से तो वो स्टेला को ही देख रही थी और यहाँ से वो स्टेला के ऊपर जंप करने वाली थी। किटी सारे कैट्स को भी परेशान करती है और साथ ही में ओनर्स को भी अनोइंग करती है। और यहाँ से देखो, बस वो यहाँ से जंप करने ही वाली थी स्टेला के ऊपर और ये यहाँ पर चली गई है स्टेला के पास। और यहाँ से वार्निंग मिल चुका है स्टेला का गुस्सा कि यहाँ पर आएगी तो फिर ये स्टेला इसको मारेगी। इसलिए किटी यहाँ से बैक ऑफ कर ली और यहाँ पर जाकर चुपचाप से बैठ गई। स्टेला से ही बस ये डरती है थोड़ा, बाकी शीरों से तो नहीं डरती है। और ये किटी अभी स्टेला को ही देख रही थी यहाँ। स्टेला को ऐसे साइलेंट रहना बहुत पसंद है और उसको किटी की बदमाशी और परेशान करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और यहाँ पर देखो कैसे चीलो आई हुई थी। तो क्या लगता है फ्रेंड्स, इन तीनों में से सबसे अनोइंग कैट कौन था? कमेंट कर